ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆମ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଓଡ଼ିଆ ଟ୍ରିକ୍ସକୁ ଅନେକ ଅନେକ ସ୍ୱାଗତ। ଯଦି ଆପଣମାନେ ସିବିଜେଡ଼ର ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ହୋଇଥିବେ ଆଉ ଆର୍ଏଚ୍ଟିର ମେନ୍ ଆଉ ଷ୍ଟେଟ୍ ପାଇଁ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରୁଥିବେ, କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଦେଖିବେ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓକୁ। ଆଉ ଯଦି ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ଭିଜିଟ୍ କରୁଛନ୍ତି, ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ, ଆପଣଙ୍କର ଫିଡ଼ବ୍ୟାକ୍ କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ସେୟାର୍ କରିବେ। ଆମେ ଆଜି ଏସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ର କିଛି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ MCQ ଯେଉଁଟା ଏକ୍ଜାମ୍ ଓରିଏଣ୍ଟେଡ଼୍ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଟ୍ରାଏ କରିବେ ଆପଣମାନେ ମୋର ଆନ୍ସର୍ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ନିଜେ ଆନ୍ସର୍ କରିବାକୁ, ଆଉ ଯେଉଁ ଆନ୍ସର୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଡିଫେକ୍ଟ ଲାଗିବ କି ରଙ୍ଗ ଲାଗିବ ଆପଣ ଗୋଟେ ଜେନୁଇନ୍ ବୁକ୍ରୁ ଭେରିଫାଏ କରିପାରିବେ। ଅଦର୍ କିଛି ଆମର କହିବାର ନାହିଁ, ଫାଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ଯିବା। କମ୍ ସମୟରେ ବହୁତ ଜାଣିବା। ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ, ମିନିମମ୍ 200ରୁ 500+ MCQ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରନ୍ତୁ, ଯେଉଁ ସୋର୍ସରୁ ପାରୁଛନ୍ତି କରନ୍ତୁ। 500 1000 ପାଖାପାଖି ତ 200ରୁ 500 ଦରକାର। ଆସିଲା ପରେ ଗୋଟେ ଚାପ୍ଟର ଉପରେ ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ହେବ, ପୁରା ପକଡ଼ଟା ହେଭି ହେଇକି ରହିବ। ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ MCQ ନ କରୁଛନ୍ତି, ଥିଓରିରେ ସବୁ କିଛି ନଥିବ। ଥିଓରିରେ ଆପଣ ଗୋଟେ ବୁକ୍ ଦୁଇଟା ବୁକ୍ରୁ ପଢ଼ିଲା ପରେ ଯେତିକି ମାନେ ଡାଟା ପାଇଥିବେ, MCQ କଲା ପରେ ଆପଣ ବହୁତ ଡାଟା ସେଥିରେ ଯୋଡ଼ିବେ। ସେଥିପାଇଁ MCQ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ ହେଉଛି ଜରୁରୀ। ଫାଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ଯିବା। ଏଇଟା ହେଉଛି ମୋ ପଏଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଭ୍ୟୁ, ମୁଁ ଏମିତି କରେ। ଗୋଟେ ଥିଓରି ପଢ଼େ, ଯେତିକି ମୋ ପାଖରେ ତ ସବୁ ଅଥରଙ୍କ ବୁକ୍ ଥିବ ବୋଲି କିଛି ମାନେ ନାହିଁ, ବା ମୁଁ ସବୁ ବୁକ୍ କିଣିପାରିବି ବୋଲି କିଛି ମାନେ ନାହିଁ। ସେଥିପାଇଁ MCQ କରେ, ବହୁତ ଜାଗାରୁ ବହୁତ ସୋର୍ସରୁ ଦେଖେ। ଏମିତି ହିଁ କ'ଣ, ମୁଁ ଗୋଟେ ସିଟ୍ ନେଇପାରିଥିଲି, ହେଇଥାଇପାରେ ମୋ ପଦ୍ଧତିକୁ ଆପଣମାନେ କ'ଣ ମୋ ପ୍ରୋସେସ୍କୁ ଫଲୋ କଲେ ଆପଣ ବି ଗୋଟେ ସିଟ୍ ନେଇପାରିବେ, କେଉଁ ବଡ଼ କଥା ନୁହଁ। ହାଇସ୍କୁଲ ଟିଚର୍ କ୍ରାକ୍ କରିବା। ଫାଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ଯିବା। ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ କେମିକାଲ୍ ଫର୍ମୁଲା ଅଫ୍ ୟୁରିଆ, ୟୁରିଆର ସଂକେତ କ'ଣ। ଫାଷ୍ଟ ଦେଇଛି CO2 NH2, CO NH2 NH2, ମାନେ ଏଇଟାକୁ ଯଦି ସିମ୍ପ୍ଲିଫାଏ କରିବା, NH2 CO NH2 NH2 ଦୁଇଟା ଅଛି, ଗୋଟିଏ କାର୍ବନ୍ ମନକ୍ସାଇଡ୍ ଅଛି। ତାପରେ C5H4N4O3 NH3 ର ହୋଲ୍ ଟୁ। ଯଦି ଆମେ ୟୁରିଆର ଫର୍ମୁଲାକୁ ଦେଖିବାକୁ ଯିବା, କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ, ଅଲରେଡ଼ି ଥିଓରି କ୍ଲାସ୍, MCQ, ମକ୍ ଟେଷ୍ଟ ସବୁଥିରେ ଜାଣିଥିବେ, NH2 CO NH2 ହେଇଯିବ କ'ଣ ନା କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍। NH2 ଦୁଇଟା ଥିବ, ଗୋଟିଏ କାର୍ବନ୍ ମନକ୍ସାଇଡ଼ ବା CO ଥିବ। ସେଥିପାଇଁ 1 ନମ୍ବର୍ର କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍ ହେଲା ସି। ନେକ୍ସଟ୍କୁ ବଢ଼ିବା। ଏଇ ଯେଉଁ C5H4N4O3 ଦେଇଛି, ସେଇଟା ହେଉଛି ୟୁରିକ୍ ଏସିଡ଼୍ର ସଙ୍କେତ। ନେକ୍ସଟ୍କୁ ଯିବା। ଏଥିରେ N ଅଛି କି ନାହିଁ, ୟୁରିଆ ଗୋଟିଏ ନାଇଟ୍ରୋଜିନସ୍ ୱେଷ୍ଟ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ। 2 ନମ୍ବର୍କୁ ଆସିବା। ହ୍ୟୁମାନ୍ କିଡ଼୍ନିଜ୍ ଆର୍ ଫର୍ମଡ଼୍ ଫ୍ରମ୍, ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ, ଏ ଯେଉଁ ଅପସନ୍କୁ ଦେଖିଲା ପରେ ଜାଣିପାରିବେ କି ମୁଁ ଗୋଟେ ଫଟୋ ଦେଇଛି, କେଉଁ ଏମ୍ବ୍ରିଓନିକ୍ ଲେୟାର୍ରୁ କେଉଁ ଅର୍ଗାନ୍ ସବୁ ଡେଭଲପ୍ ହୁଏ। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଯାଇକି ସେଇ ଫଟୋଟାକୁ ଦେଖିବେ ଟେଲିଗ୍ରାମ୍ ଗ୍ରୁପ୍ରେ, ମେଜୋଡର୍ମରୁ ଡିରାଇଭ୍ ହେଇଛି ଆମର କିଡ଼୍ନୀ। ସେଥିପାଇଁ ମେଜୋଡର୍ମରୁ ବାହାରୁଥିବାରୁ ତାକୁ ମେଜୋନେଫ୍ରନ୍ କହିପାରିବା, ମେଟାନେଫ୍ରନ୍ କହିପାରିବା। କିନ୍ତୁ ଯଦି ଦେଖାଯିବ ବେଷ୍ଟ ଅପସନ୍, ମେଟାନେଫ୍ରନ୍ ହେଉଛି ମେଜୋନେଫ୍ରନ୍ ଠାରୁ ଟିକିଏ ୱେଲ୍ ଡେଭଲପ୍ଡ। ଆଉ ଏମ୍ବ୍ରିଓ ଯେଉଁ ଜାଇଗୋଟ୍ରୁ ଏମ୍ବ୍ରିଓ ଡେଭଲପ୍ମେଣ୍ଟ ହେଉଛି, ପର୍ଟିକୁଲାର୍ଲି 5 ୱିକ୍ରେ ହିଁ ତା'ର ଡେଭଲପ୍ମେଣ୍ଟ ହେଇଥାଏ ମେଟାନେଫ୍ରନ୍ର। ସେଥିପାଇଁ ହ୍ୟୁମାନ୍ କିଡ଼୍ନିଜ୍ ଆର୍ ଫ୍ରମ୍ ମେଟାନେଫ୍ରନ୍, ବା ଯଦି ମେଟାନେଫ୍ରନ୍ ନଥିବ ମେଜୋଡର୍ମ ଥିବ ଅପସନ୍ରେ, ଏକ୍ଟୋଡର୍ମ, ଏଣ୍ଡୋଡର୍ମ, ମେଜୋଡର୍ମ। ଆମେ ମେଜୋଡର୍ମକୁ କ'ଣ କରିବା ନା କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍ କହିପାରିବା। ସେଥିପାଇଁ କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍ ହେଇଯିବ 2 ନମ୍ବର୍ର ସି। ତାପରେ ଆସିଲା 3 ନମ୍ବର୍, ହ୍ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫଲୋଇଙ୍ଗ୍ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଆନ୍ ଏସ୍କ୍ରିଟୋରୀ ଅର୍ଗାନ୍, କେଉଁଟା ଗୋଟେ ଏସ୍କ୍ରିଟୋରୀ ଅର୍ଗାନ୍ ନୁହଁ। ଲଙ୍ଗସ୍ରୁ କାର୍ବନ୍ ଡାଇଅକ୍ସାଇଡ଼୍ ବାହାରୁଛି, ବାହାରି ଯାଉଛି ଆମ ବଡ଼ିରୁ, ସେ ଗୋଟେ ଏସ୍କ୍ରିଟୋରୀ ଅର୍ଗାନ୍। ଲିଭର୍ରୁ କ'ଣ ହେଉଛି, କାର୍ବନ୍ ଡାଇଅକ୍ସାଇଡ଼୍ ଆଉ ଆମୋନିଆଟା ବାହାରି ଯାଉଛି, ଠିକ୍ ଅଛି। କିଡ଼୍ନୀ ବି ଗୋଟିଏ ଏସ୍କ୍ରିଟୋରୀ ଅର୍ଗାନ୍, ତାହେଲେ କେଉଁଟା ନୁହଁ, ସ୍ପ୍ଲିନ୍। ସ୍ପ୍ଲିନ୍ ଯାହାକୁ ଗ୍ରେଭ୍ ହେଡ଼୍ ଅଫ୍ RBC ବୋଲି କୁହନ୍ତି, ସେଇଟା ଗୋଟିଏ ଆମର ଏସ୍କ୍ରିଟୋରୀ ଅର୍ଗାନ୍ ନୁହଁ। 3 ନମ୍ବର୍ର କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍ ହେଲା ଡି। 4 ନମ୍ବର୍କୁ ଯିବା। ମୋ ପାଖରେ ବହୁତ ବୁକ୍ ଅଛି, ବହୁତ MCQ ଗଦା ହେଇଛି, ଫ୍ରି ସମୟରେ କ'ଣ କରିବି ନା ଧୀରେ ଧୀରେ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରିବା, ବ୍ୟସ୍ତ ହେବାର ନାହିଁ। ହେଇଥାଇପାରେ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ବୁକ୍ ନଥାଇପାରେ, ମୋ ବୁକ୍ ମୋ ପାଖରେ ଅଛି, କିଣିବାର କିଛି ଆବଶ୍ୟକ ନାହିଁ। ମୁଁ କ'ଣ କରିବି, ଫଟୋ ପଠାଇଦେବି, ମୁଁ ଗୋଟେ ବୁକ୍ରୁ ଆଣିକି ଫଲୋ କରିକି ନୋଟ୍ ବନାଇଦେବି। ଏଇଟା ହେଉଛି କ'ଣ ନା, ଯେତେବେଳେ ଜଣଙ୍କ ପାଖରେ ଗୋଟେ ବୁକ୍ ନଥିବ, ସାହାଯ୍ୟ ଆଉ ଜଣଙ୍କଠୁ ନେଇପାରେ, ବାସ୍ ଆମେ ହେଉଛୁ ଗୋଟିଏ କ'ଣ ନା, ଟିଚର୍ କମ୍ୟୁନିଟିରେ ଅଛନ୍ତି ମାନେ ଜଣେ ଅନ୍ୟ ଜଣଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବାଟା ହିଁ ବେଟର୍। ଇନ୍ ଡାଇବେଟିସ୍, ଡାଇବେଟିସ୍ର 2ଟା ରୋଗ ଅଛି, ଗୋଟେ ହେଉଛି ଇନ୍ସିପିଡ଼ସ୍, ଗୋଟେ ହେଉଛି ମେଲିଟସ୍। ଇନ୍ସିପିଡ଼ସ୍ ହେଉଛି ବହୁମୂତ୍ର ରୋଗ, ମେଲିଟସ୍, ଡାଇବେଟିସ୍ ମେଲିଟସ୍, ଯାହାକୁ ମଧୁମେହ ରୋଗ ବୋଲି କୁହନ୍ତି। ଏଇ ରୋଗଟା କେତେବେଳେ ହୁଏ,
पानक्रियाज रो आइलेट्स ऑफ लैंगरहांस डिफरेंट टाइप रो सेल से अच्छी डिफरेंट टाइप रो सेल रु डिफरेंट हार्मोन सब क्षरण हुए सिक्रिशन हुए से गोटे अच्छे कौन ना पानक्रियाज रो गोटे बीटा सेल अच्छी बीटा सेल कौन करे ना इंसुलिन नामक हार्मोन को क्षरण करे। ए इंसुलिन हार्मोन कौन करे ना आमर जो एक्सेस परिमाण रे ग्लूकोज सब बॉडी रे अच्छे ताकू ग्लाइकोजेन रे कन्वर्ट करिजिए। ए ग्लाइकोजेन को एनिमल प्रोटीन बोली कहंती सेतिपाई ग्लूकोज को ग्लाइकोजेन करी दिए कहार काम ना इंसुलिन काम जेतेबेले इंसुलिन टा ठीक से काम करिवो नाही आउ एक्सेस ग्लूकोज सब ग्लाइकोजेन हे पारिवो नाही ताले ग्लूकोज रो परिमाण बढ़ी बढ़ी चलला आम बॉडी रे बढ़िबो माने आम परिसर रे भी ग्लूकोज रो परिमाण बढ़िबो। से मधुमेह रोगी जहाँ को हेतिबो डायबिटीज पेशेंट तांकर परिसर रे पिंपुड़ी लागंती देखि पारिथिबे करेक्ट आंसर होउछि सुगार जहार डायबिटीज हेतिबो तांको यूरिन रे ग्लूकोज बा सुगार रो परिमाण अधिक थिबो मुख्यतः जो कला कला कलर पिंपुड़ी आसिक लगि था जहाँ माने यूरीन रे पिंपुड़ी लगुंट आप टेस्ट करातु आपणकर सुगार थपे। 4 नंबर करेक्ट आंसर सी। 5 नंबर को जीवा कौन देला ना यूरिया सिंथेसिस टेक्स प्लेस बाय यूरिया सिंथेसिसटा कौ प्रोसेस ऑर्निथिन साइकल ताकू क्रेब्स हैंसलेट साइकल बोली कहती बहुत किसी कहती 1932 मसीह जो बाहरी सही यूरिया साइकल टा यूरिया सिंथेसिसटा कौ प्रोसेस रे हुए ग्लाइकोलिसिस नुहे ग्लूकोज रु पाइरुविक एसिड बाहर क्रेब साइकल किसी ना आमर एटा नुह नाइट्रोजेन साइकल नुह करेक्ट आंसर हम ऑर्निथिन साइकल ताहले ऑप्शन जो देखा ऑर्निथिन साइकल जदि ऑर्निथिन साइकल न था यूरिया साइकल भी हो पारि था बा क्रेब्स हैंसलेट साइकल भी हो पारि था। 5 नंबर करेक्ट आंसर सी। 6 को आसवा व्हिच इज कॉमन टू किडनी एंड स्केलेटन इन मामल कौटा किडनी रे अच्छी स्केलेटन रे भी अच्छी पेल्विक शुणी थे समस्ते नाटा से पेल्विस करेक्ट आंसर जोटा किडनी रे भी पाइबा ता सहित स्केलेटन रे भी पाइबा। 6 नंबर करेक्ट आंसर है डी। 7 को आसवा व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ यूरिन यूरिन रे हमें कौटा पाइबा ना यूरिन रे यूरिया को पाइबा यूरिक एसिड को भी पाइबा क्रिएटिनिन को भी पाइबा किंतु लिपोप्रोटीन को पाइबा ना ये तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन रे अच्छी प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज मेड अप ऑफ लिपिड प्लस प्रोटीन लिपोप्रोटीनस मेम्ब्रेन कहती। 7 नंबर करेक्ट आंसर है सी। आपण गोटे काम करूँ जेकोसी बुक पाँच प्राक्टिस एमसीक्यू बुक से एमसीक्यू प्राक्टिस करेंगे ता सहित थीओरी सहित मैच करेंगे। द फॉर्मेशन ऑफ यूरिया जहाँ को ऑर्निथिन साइकल कहती कौटी हुए ना लिभर भितर हुए। 8 नंबर करेक्ट आंसर कौन ना सी हो करेक्ट आंसर। नेक्स्ट को बढ़िया 9 नंबर क्वेश्चन एनिमल्स डोज हुज एस्क्रिट ए लार्ज अमाउंट ऑफ अमोनिया जहाँ को कहती कौन ना अमोनोटेलिक अमोनिया संकेत NH3 से करेक्ट आंसर एक्वाटिक एनिमल माने जो माने एक्वाटिक एनिमल माने से माने लार्ज अमाउंट रो अमोनिया को एक्सक्रीशन करती हूँ एक्सक्रिटरी मटेरियल हूँ कौन ना अमोनिया। 9 नंबर रो करेक्ट आंसर बी। 10 नंबर को जीवा आउ गोटे मन रखे सिलेबस रे नाही किंतु आपण एक्सक्रिटरी ऑर्गन बा एक्सक्रिटरी सिस्टम इन कॉकरोच टिके देखि देथिबे क्वेश्चन आसे कॉकरोच इन कॉकरोच नाइट्रोजिनस वेस्ट आर एक्सक्रिटेड इन द फॉर्म ऑफ डैश जदि आम देखा कहार ना कॉकरोच रो एक्सक्रिटरी ऑर्गन को आम मालपीजियन ट्यूबुल बोली कहती तार एक्सक्रिटरी ऑर्गन हूँ यूरिक सेटा हूँ मालपीजियन ट्यूबुल एक्सक्रिटरी मटेरियल किए गोटे हूँ यूरिक एसिड मन रखी देवे कॉकरोच रो हूँ मालपीजियन ट्यूबुल मालपीजियन नलिका बोली कहते तार यूरिक एसिड हूँ नाइट्रोजिनस वेस्ट प्रोडक्ट। 10 नंबर करेक्ट आंसर डी। 11 नंबर रेनिन गोटे कौन ना रेनिन गोटे हार्मोन रेनिनटा एक्सक्रिटरी हार्मोन गोटे 11 नंबर करेक्ट आंसर हूँ ए। 12 नंबर को जीवा व्हिच इज द लिस्ट टॉक्सिक नाइट्रोजिनस वेस्ट वेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चन 12 नंबर एथिमध्यरु केउटा सबुठारु कम क्षतिकारी नाइट्रोजिनस वेस्ट माने ह्यूमन को पई आम पई होची यूरिक एसिड जोटा पक्षी मान अधिक ताले मामल्स मानक ह्यूमन मानक सबुठारु लिस्ट टॉक्सिक नाइट्रोजिनस वेस्ट होची
यूरिक एसिड 12 नंबर रो करेक्ट आंसर डी 13 नंबर को आसीबा। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग ब्लड वेसल इन मामल नॉर्मली कैरी लार्जेस्ट अमाउंट ऑफ यूरिया। एठी कौन हुए ए क्वेश्चन टा इंपोर्टेंट, दीटा क्वेश्चन आसे को माने ब्लड वेसल रे अधिक यूरिया थाए को ब्लड वेसल रे कम परिमाण रे यूरिया थाए। जदि हमें कम परिमाण रे देखिबा, कम परिमाण रे कथा देखिबा ताहले कौन है जीवो? ना से है जीवो रेनाल भेन। जदि पड़ी लिस्ट सी है जीवो रेनाल भेन, जदि पड़ी लार्जेस्ट सी है जीवो हेपाटिक भेन। आमर लार्जेस्ट देछि को ब्लड वेसलटा लार्जेस्ट अमाउंट ऑफ यूरिया को क्यारी करे, लार्जेस्ट कथा पहिला माने एटा होची हेपाटिक भेन। केमिति मन रखिबे, मन रखिदेबे कौन एल आर एच, एल एच एस पढ़ी थे सेमती एल आर एच लार्जेस्ट हेपाटिक भेन, लिस्ट रेनाल भेन। सेटा हो 13 नंबर रो करेक्ट आंसर है डी लार्जेस्ट हेले हेपाटिक भेन, लिस्ट हो गले कौन हम ना रेनाल भेन, सबुठ कम परिमाण रे यूरिया क्यारि करुच। बिलीभर्डिन आल बिलीरोबिन आर एक्सक्रिटेड एलोंग विथ कहा सहित ना फिसस, आमर जो मल सहित आमर कौन हुए ना एक्सक्रेटोरी होकर आम शरीर बाहर जाती। 14 नंबर करेक्ट आंसर सी 15 को आसवा। ड्यूरींग स्टारभेसन टा तो नीट्रे भी आसे, ड्यूरींग स्टारभेसन द पर्सन विल एक्सक्रिट नर्माल यूरीन कंटेनिंग। गोटे लोकटी बहुत दिन है कौन ना भोक उपवास रही, उपवास रही केवल पा पीऊँ तार किटोन बा क्रिएटिनिन सब से कौन पाइबा तार यूरीन रे पाइबा। 15 नंबर करेक्ट आंसर हम कौन ना सी 16 को जीवा 16। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग कंपोनेंट ऑफ ब्लड डज नॉट एंटर द नेफ्रन, नेफ्रन भितर न पशिकी बा अल्ट्रा फिल्ट्रेशन रे सबु किछि थांती विदाउट ब्लड र प्लाज्मा प्रोटीन, सेथिरे हमें प्लाज्मा प्रोटीन को पाइबा नाही। 16 नंबर करेक्ट आंसर हे जीव डी 17 को जीवा। इफ हेनलेस लूप वेयर एब्सेंट फ्रॉम द मामासन बा मामा मामालियन नेफ्रन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज एक्सपेक्टेड। जदि आम कौन करवा ना लूप ऑफ हेनलेटा को आम आबसेंट रही मामाल पाखे यूरीन टा हो कौन ना यूरीन हो मोर डायलुटेड। करेक्ट आंसर हम 17 नंबर री एटा मॉक टेस्ट रे भी थिला गोटे क्वेश्चन, लूप ऑफ हेनले जदि आबसेंट रही आमर यूरीन टा हो मोर डायलुट। 18 नंबर को आसवा। द पिक्चर हार्मोन दैट इनक्रीज वाटर परमिएबिलिटी टू डिस्टल कर्मोलेटेड बा डिस्टल ट्यूबुलर एपिथेलियम इज कॉल्ड एज। जदि कथा पड़ बहुमूत्र रोग किए करे वासोप्रेसिन बा एडीएच डायरेक्टली वाटर रो परमिएबिलिटी को बढ़ेब सी हूँ वासोप्रेसिन। 18 नंबर करेक्ट आंसर है बी 19 को आसवा। हाउ मेनी नाइट्रोजन आटम्स आर प्रेजेंट इन वन मॉलिक्यूल ऑफ यूरिक एसिड, गोटे मॉलिक्यूल यूरिक एसिड्र संकेत कौन ना सी 5 एच 4 एन 4 ओ 3। ताले एन केतोटी अच्छी ना चारोटी अच्छी, से गोटे यूरिक एसिड रे चारिटा बा 4 नाइट्रोजन आटम्स आर फॉर्मड सी एच एन 4 5 4 5 4 4 3 बसईदेवे सी एच एमती लिखे सी एच एन ओ सी एच एन ओ 5 4 4 3 ताले नाइट्रोजन कौन है गला 4। 20 नंबर को आसवा। द स्मेल ऑफ यूरिन, यूरिन जो स्मेल हुए कहाँ पाई ना यूरिनॉइड येलो कलर ऑफ यूरिन ड्यू टू यूरोक्रोम। 20 नंबर करेक्ट आंसर बी 21 के आसवा। डाई यूरेसिस इज ए कंडीशन, जेतेबेले कौन हुए अधिक परिश्रम चले ताकू डाई यूरेसिस बोली कहते हैं, अधिक अधिक परिमाण में परिश्रा करती। ताहले 21 नंबर करेक्ट आंसर है इनक्रीज द वॉल्यूम ऑफ यूरिन, आमर यूरिन रो वॉल्यूमटा परिमाणटा बढ़ी बढ़ी चलो ताकू डाई यूरेसिस बोली कहती। 22 को आसवा। वॉल्यूम ऑफ यूरिन इज रेगुलेटेड बाय बोथ अल्डोस्टेरोन आउ एडीएच, आमर यूरिन रो परिमाण केते हबो कौ हार्मोन ताकू रेगुलेट करे। 22 नंबर करेक्ट आंसर हबो सी। 23 को आसवा। एंटायर ग्लुकोज कंटेंट ऑफ द फिल्ट्रेट इज रीअब्जर्ब, कौटी सिलेक्टिव रीअब्जर्बसन ग्लुकोज रो बेसी हुए
सी हूँ पी सी टी पक्सीमाल कनवोलेटेड ट्यूबुल रे ग्लुकोजटा अधिक परिमाण रे रीअब्जर्ब हुए। एटा डायरेक्ट एमसीक्यू एग्जाम रे भी पाइबे। बहुत इंपोर्टेंट क्वेश्चन 23 नंबर। लास्ट को जीवा 24 क्वेश्चन इन ऑर्निथिन साइकिल व्हिच पेयर ऑफ द फॉलोइंग वेस्ट आर रिमूव्ड। ऑर्निथिन साइकिल रे कार्बन आउ अमोनिया को मिसे कि हमें यूरिया तैयारी हुए। ताले 24 नंबर करेक्ट आंसर कौन है जीवो ए 25 को आसीबा। द किडनी रिसीव्ड अबाउट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग ब्लड प्लम्प्ट इनटू ईच हार्ट बीट। माने हार्ट रु जति कि परिमाणर ब्लड पसुची किडनी को से केते परिमाणर सेटा होची 25%। पर्टिकुलरली जे देखिया हो जीवा प्रति मिनिट रे 1.2 लीटर ह्यूमन रो हेई पारे। ताले 25 नंबर करेक्ट आंसर हबो डी 26 को आसीबा। इन असेंडिंग लिम ऑफ लूप ऑफ हेले द फिल्ट्रेट मूव्स अस अपवर्ड। असेंडिंग रे ऊपर ऊपर को गला समय रे कौन हबो ना से सब इलेक्ट्रोलाइट को कोन करिवो लॉस करिवो। पर्टिकुलरली सोडियम आ कैल्शियम क्लोरीन आयन सोडियम आ क्लोरीन आयन लूजेस सॉल्ट। 26 नंबर करेक्ट आंसर हबो डी 27 को आसीबा। द फ्लुइड इन लूप ऑफ हेले इज कंसंट्रेटेड। कौ जगह रे कंसंट्रेटेड बिटवीन असेंडिंग एंड डिसेंडिंग लिम। एई जगह रे पूरा कंसंट्रेटेड आमर थिबो फ्लुइडटा। 27 नंबर करेक्ट आंसर डी 28 को आसीबा। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग एन यूरिकोटेलिक। कौ माने यूरिकोटेलिक माने तांकर यूरिक एसिड सब तांकर एक्सक्रीटर हुए मोस्टली मुख्यतः बर्ड्स बर्ड्स रेप्टाइल्स एंड इनसेक्ट। 28 नंबर करेक्ट आंसर हबो डी 29 को आसीबा। इन कंपैरिजन टू प्लाज्मा यूरिन इज कंसंट्रेटेड हाउ मेनी टाइम्स। यूरिया इज कंसंट्रेटेड हाउ मेनी टाइम्स इन यूरिन। केते टाइम ना 60 टाइम। करेक्ट आंसर हबो 29 रो डी। लास्ट क्वेश्चन हला 30 हेमोडायलिसिस। एटा केते बळे करा जाय जेते बळे यूरिन रे आमर यूरिया रा परिमाणटा कौन हुए ब्लड रे आमर यूरिया रा परिमाणटा बढ़ी बढ़ी जाए। माने किडनी ठीक से आमर काम करूने ब्लड रे यूरिया रा परिमाण बढ़ी बढ़ी गले ताकु यूरेमिया कहंती। एई यूरेमिया को कॉज करिबा पई बा ताकु समाधान सॉल्यूशन करिया पई तार समाधान पई हेमोडायलिसिस करा जाए। 30 नंबर करेक्ट आंसर बी। एटा थिला किछि इंपोर्टेंट क्वेश्चन। या परे परे कौन करिबा ना आमे प्रत्येक चैप्टर रु तो एमसीक्यू आनिबा चेष्टा करिबा से लाइफ साइकिल गुडा आनि पहुंचेबा। थैंक यू।